क्या आप जानते हैं ब्लेड ईगल की उड़ान इतनी खास क्यों होती है? ब्लेड ईगल अपनी लंबी उड़ान के लिए दुनिया भर में प्रसिद्ध है। यह पक्षी लगभग 10,000 फीट की ऊंचाई तक उड़ सकता है। ब्लेड ईगल अपनी तेज और धारदार आंखों से शिकार को बहुत दूर से देख सकता है। ब्लेड ईगल की उड़ान उसे आकाश का सबसे शक्तिशाली शिकारी बनाती है।